फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और मैं स्वीटी। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ व्रत के लिए थाली। उसके लिए मैंने बनाया है समा के चावल की पूड़ियाँ बनाई हैं मैंने। और मैंने बनाई है टिक्की, आलू की टिक्की बनाई है, टमाटर आलू की सब्जी, और व्रत के लिए चटनी बनाई है धनिया की, और मैंने बनाया है आलू का हलवा, और ये मैंने बनाई है मखाने की खीर। आपको बताने जा रही हूँ व्रत के लिए धनिया और करौंदे की चटनी। मैंने धनिया ली है, धनिया को हम डाल लेंगे मिक्सी के जार में। हरी मिर्च लिए, आप जितना स्पाइसी चाहते हो उस हिसाब से मिर्च ले लीजिए। और मैंने करौंदे लिए हैं, वो भी हम इसी में डाल लेंगे, जिसको मैंने कट कर लिया है पीसेस में। इसमें हम डालेंगे, व्रत के लिए हम चटनी बना रहे हैं तो इसमें हम डालेंगे व्रत की चटनी, व्रत का नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ले लेंगे, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। मैं इसमें करौंदे की चटनी बना रही हूँ। करौंदे जब हम डाल रहे हैं तो इसमें नींबू डालने की जरूरत नहीं, क्योंकि करौंदे वैसे ही खट्टे होते हैं, और इससे जो चटनी हमारी बहुत ही टेस्टी और खट्टी स्वाद बन आता है इससे। और अगर आपके पास पुदीने की पत्तियां हैं तो आप इसमें पुदीना भी डाल सकते हैं। अब इसको हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया, अब इसको हम पीस लेंगे मिक्सी में। चटनी हमारी पीस के तैयार होगी। मैंने इसको 2 बार मिक्सी में ब्लेंड किया था और हमारी चटनी बिल्कुल अच्छी तरह से पिस गई है। आप इसमें चाहें तो टमाटर भी डाल सकते हैं। मैंने टमाटर इसलिए नहीं डाला क्योंकि करौंदे से ही बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है और हमारी चटनी बहुत अच्छी पिस जाती है, टमाटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ व्रत के लिए आलू का हलवा। गैस पे मैंने पैन पे देसी घी ले लिया है, इसमें हम डालेंगे, मैंने काजू और बादाम इनको छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। इसको हम थोड़ा रोस्ट कर लेंगे। काजू बादाम हल्के से रोस्ट हो गए हैं, इनको हम निकाल लेंगे। अब उसी पैन में मैंने और घी ले लिया है, और मैंने इसमें लिए हैं उबले हुए आलू, जिसको मैंने हल्का सा मैश कर लिया है, वो हम इसमें डाल लेंगे और इनको हमें फ्राई करना है। जब तक फ्राई करेंगे तब तक इनका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाए। मैंने 1/4 कप शुगर ली है, वो हम इसी में डाल देंगे। शुगर आप अपने अकॉर्डिंग जितना मीठा चाहते हैं आप उस हिसाब से ले लीजिए, और इसको साथ में हम फ्राई करेंगे। फ्राई करते करते आलूओं को थोड़ा सा मैश करते जाइए। इस तरह से हमारे आलू बिल्कुल मैश हो गए हैं और इनका कलर भी पहले से काफ़ी चेंज हो गया है। अब मैंने 1 कप दूध लिया है, वो फुल क्रीम दूध लिया है, वो भी हम इसी में डाल देंगे और इसको साथ में मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे दूध के साथ। दूध हमारा काफ़ी थिक हो गया है, हलवा भी हमारा काफ़ी थिक मिक्स हो गया है हलवे में सारा दूध। इसको हम अभी और थोड़ा सा पकाएंगे, इससे दूध हमारा हलवा बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। मैंने इलायची पाउडर लिया है, वो डाल लेंगे, और जो हमने ड्राई फ्रूट लिए थे उसमें पिस्ते भी ले लिए हैं मैंने, वो भी इसमें डाल देंगे। और थोड़े से हम डेकोरेट करने के लिए छोड़ देंगे, और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हलवे के साथ। काफ़ी थिक हो गया है, इसमें हम घी और डालेंगे। मैंने देसी घी ले लिया है, और बाद में घी और डालने से बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आ जाता है। और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारा। हलवा बिल्कुल तैयार हो गया है हमारा सर्व करने के लिए। अब हम बनाने जा रहे हैं फूल मखाने की खीर। मैंने एक बर्तन ले लिया है, इसमें मैंने रख दिया है दूध उबलने के लिए। अब मैंने गैस में पैन ले लिया है, इसमें मैंने ले लिया है घी। जब तक हमारा दूध बॉयल होता है तब तक मखाने लिए हैं मैंने, इनको हम रोस्ट करेंगे। मखाने रोस्ट करके ही डालनी चाहिए खीर में, नहीं तो ये चिपकते हैं मुंह से। तो इनको हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। ज़्यादा हमें इनको ज़्यादा नहीं करेंगे, ज़्यादा नहीं जलाना है, हल्का सा बस ये रोस्ट हो जाए। मखाने हमारे रोस्ट हो गए हैं, गैस बंद कर देंगे हम। ये हल्के से ठंडे हो जाएंगे, फिर इनको हम मिक्सी में ब्लेंड कर लेंगे। दूध में उबाल आ गई है, और हमने मखाने हैं वो भी मिक्सी में ब्लेंड कर लिए, वो हम इसमें डाल देंगे और इसको चलाते हुए
हमें दूध को गाढ़ा करना है, तब तक कि दूध हमारा जो है बिल्कुल गाढ़ा ना हो जाए, थिक ना हो जाए। जब तक हमारी खीर बन रही है तब तक मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, बादाम और मैंने पिस्ते लिए हैं। इनको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने से इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, क्रंची, और इनकी जो नमी होती है वो भी चली जाती है। तो थोड़े से हल्के से रोस्ट कर लेते हैं इनको हम। मैंने इनको कट कर लिया था छोटे छोटे पीसेस में। खीर हमारी पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है और इसमें मैं डालूँगी इलायची पाउडर। मैंने केसर वाला दूध बनाया है, वो भी डाल देंगे। केसर को गर्म दूध में डाल दीजिए और थोड़ी देर के लिए 5 मिनट के रख दीजिए, तो हमारा दूध का कलर आ जाता है अच्छा। और इसको भी हम और गाढ़ा होने देंगे। अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे हुए हैं वो भी डाल देंगे। थोड़े से रख लेंगे बाद में डेकोरेट करने के लिए। अभी हम थोड़ी और खीर पकाएंगे, थोड़ी और रोस्ट हो जाए, थोड़ी हमारी जो खीर है और थिक हो जाए। खीर हमारी काफ़ी थिक हो गई है पहले से, और इसमें हम डाल देंगे शुगर। शुगर आप अपना जितना मीठा चाहते हैं, मैंने 1/4 कप शुगर ली है। डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और मैंने जो मखाने रोस्ट किए थे उसमें से 4-5 मखाने बचा लिए थे, क्योंकि जो मखाने ऊपर से अलग से दिखते हैं उनका बहुत अच्छा टेक्स्चर आता है खीर में। और हमारी खीर जो है बिल्कुल, जब हमारी शुगर अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं तो हमारी खीर बिल्कुल बनने को तैयार हो गई है सर्व करने के लिए। मैं आपको बताने जा रही हूँ व्रत के लिए टमाटर आलू की सब्जी। मैंने गैस से पैन ले लिया है, इसमें मैंने ले लिया है घी। हम बनाने जा रहे हैं सब्जी, तो उसके लिए मैं इसमें डालूंगी, मैंने अदरक लिया है कद्दूकस करके, वो डाल लेंगे। हरी मिर्च डाल लेंगे। क्योंकि मैं व्रत के लिए सब्जी बता रही हूँ तो इसमें जीरा वगैरह मैं तो डालती नहीं हूँ, लेकिन अगर आप डालते हो और भी मसाले जो भी आप व्रत में डालते हो, यूज़ करते हैं, वो आप डाल लीजिए। और हम इसमें डालेंगे करी पत्ता। अब मैंने टमाटर लिए हैं, 2 टमाटर लिए हैं मैंने, इनको भी हम डाल देंगे। टमाटर को अच्छी तरह से पकने देंगे, थोड़े मैशी होने देंगे, इनको सॉफ्ट होने देंगे। इसमें हम डालेंगे व्रत का नमक, सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, से टमाटर हमारे जल्दी पक जाएंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ ब्लैक पेपर। थोड़ा सा पानी डाल देंगे और ढक के इनको हम सिम गैस पे इनको पकने देंगे। टमाटर हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं पहले से। और मैंने मखाने लिए हैं, वो भी हम डाल के इसके साथ फ्राई कर लेंगे। और मैंने आलू लिए हैं, इनको मैश कर लिया है मैंने। 3 आलू लिए थे मैंने, साथ में मिक्स करेंगे इसके। सारी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी आप अपनी अकॉर्डिंग, जितना आप पतली सब्जी चाहते हैं या थिक चाहते हैं, उस हिसाब से पानी डाल लीजिए। और इसको हम सिम गैस पे ढक के पकने देंगे। टमाटर आलू की सब्जी तैयार हो गई है। मैंने इसको काफ़ी थोड़ा थिक बनाया है, आप चाहें तो इसको पतला भी रख सकते हैं। और इसमें हम धनिया की पत्ती डाल देंगे। हमारी सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ व्रत के लिए आलू की टिक्की कैसे बनाते हैं। मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, 6-7 आलू ले लिए हैं मैंने। इनको हमें कद्दूकस करना है। आलूओं को मैंने मैश कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, और मैंने अदरक लिया है कद्दूकस किया हुआ। व्रत के लिए हम बना रहे हैं तो इसमें हम डालेंगे सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ब्लैक पेपर लिया है मैंने, वो डाल लेंगे। और आप जो भी मसाले डालते हो व्रत में वो भी डाल सकते हैं। और मैंने इसे 1/4 कप लिया है सिंगाड़े का आटा। सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को और एक डो बना लेंगे। डो मैंने तैयार कर लिया है और उसमें हम थोड़ा सा घी डाल के इसको चिकना डो बना लेंगे। डो हमारा तैयार हो गया है। अब थोड़ा हाथों को ग्रीस कर लेंगे ऑयल से।
और इसकी हम टिक्की बनाएंगे। इस तरह से प्रेस करके हम सारी टिक्कियाँ बना लेंगे। आलू की टिक्की हमने बना ली है। अब मैंने गैस पे घी ले लिया है उसमें पैन में। अब इसमें हम अपनी टिक्कियों को रख लेंगे। मैं डीप फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इस तरह से मैंने सारी टिक्कियों को रख लिया है और मैं दोनों साइड से इनको गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। तो हम चेक करते रहेंगे इनको। टिक्कियों को हम चेक कर लेते हैं। मैंने एक साइड से हमारी जो टिक्कियां हैं वो सिक चुकी हैं, इनको हम पलट लेंगे। टिक्कियां हमारी एक साइड से बिल्कुल सिक गई थी अच्छी तरह से। मैंने इनको पलट लिया है दूसरी साइड सिकने के लिए। इसमें हम धनिया की पत्ती और डालेंगे जो मैं आपको बताना भूल गई थी। चेक कर लेते हैं हम दूसरी साइड से भी हमारी टिक्कियाँ सिकी हैं कि नहीं। तो हम दूसरी साइड भी हमारी टिक्की जो है बिल्कुल अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गई है और इनको हम पलट लेंगे, निकाल लेंगे क्योंकि हमारी टिक्की दोनों साइड से सिक चुकी हैं। और जो रह गई हैं वो हम और सिकने देंगे। सारी टिक्कियाँ हमारी बन के तैयार हो गई हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। मैं आपको बताने जा रही हूँ व्रत के लिए समा के चावल की पूड़ियाँ। मैंने समा के चावल लिए हैं जिनको मैंने 2 घंटे पहले पानी में भिगो दिया था और ये बिल्कुल अच्छी तरह से फूल गए हैं। अच्छी तरह से धोने के बाद मैंने इनको पानी में भिगोया था। अब इन्हें मिक्सी में ब्लेंड कर लेंगे। मैंने चावल को मिक्सी के जार में ले लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी 2 मिर्च ली है मैंने, वो डाल लेंगे। और इसको हल्का सा थोड़ा सा मैंने पानी डाला है जितना हमें ब्लेंड करने के लिए चाहिए और इसको हम पीस लेंगे। मैंने इसको मिक्सी में ब्लेंड कर लिया है। गैस पे पैन ले लिया है। इसमें हमने जो चावल को पीसा था वो हम थोड़ा इसको भी फ्राई करेंगे। थोड़ा हमें इसका डो बनाना है इसलिए तो इसको हम थोड़ा भी चलाते हुए हमें थोड़ा गाढ़ा डो बनाएंगे इसका। देखिए हमारा जो डो है काफ़ी थिक हो गया है चावल। अब हम गैस को बंद कर देंगे। बैटर को मैंने एक बाउल में ले लिया है। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको थोड़ा चिकना कर लेंगे। हमारा डो तैयार हो गया है। इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे सेट होने के लिए। 5 मिनट हो गए हैं और हमने थोड़ा देर के लिए 5 मिनट के लिए मैंने सेट होने रखा था। हम थोड़ी सी लोई लेके हाथों को ग्रीस कर लेंगे और इसको इस तरह से हम इसको प्रेस करते जाएंगे। थोड़ा लंबा करेंगे पूड़ियों के लिए। अब गैस पे कढ़ाई रख दी मैंने जिसमें मैंने घी ले लिया है, गरम हो गया है जो। इसमें हम इसको हम दबाएंगे ये फूल जाए। व्रत के लिए सात्विक थाली तैयार है हमारी। मैंने इसमें बनाई है चावल राइस समा के चावल की पूड़ियाँ बनाई हैं। मैंने टिक्कियाँ बनाई हैं आलू की और हमारी व्रत की चटनी है, आलू का हलवा है और मैंने मखाने की खीर बनाई है और टमाटर आलू की सब्जी बनाई है। तो आप ऐसी ही रेसिपी मैं आपको आगे भी देती रहूँगी। तब तक के लिए मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब जरूर करें। स्वस्थ खाएं और स्वस्थ रहें।